बच्चों में कफ की समस्या से छुटकारा दिलाए। ठंड का मौसम आते ही बच्चों को सर्दी, जुकाम और खांसी की समस्या होने लगती है, जिसकी वजह से उनकी छाती में कफ जमा हो जाता है। अपने बच्चे को परेशान देखकर लोग बच्चों का कफ निकालने के उपाय जानना चाहते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बच्चों के सीने में जमा कफ को बाहर निकलने के आयुर्वेदिक उपायों के बारे में बताएंगे, जो आपके बच्चे के लिए पूरी तरह से सुरक्षित है। बदलते मौसम के कारण छोटे बच्चों में इस प्रकार की परेशानी होना आम बात है। इसके लिए बच्चों को बार बार एलोपैथिक दवाओं को खिलाना नुकसानदायक हो सकता है। आप इस कफ को निकलने के लिए घरेलू उपायों को कर सकते हैं। आइए इसे विस्तार से जानते हैं। बच्चों में कफ जमने के कारण। कफ को अंग्रेजी में चेस्ट कंजेशन कहा जाता है। बच्चों में कफ जमने का कारण एक वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। इसमें कोल्ड वायरस सबसे आम है। श्वसन प्रणाली की आंतरिक परत में झिल्ली होती है, जो एक गाढ़ा और चिपचिपा पदार्थ पैदा करती है, जिसे बलगम कहा जाता है। कॉमन कोल्ड, ठंडे पानी का सेवन, एलर्जी, दमा और कम इम्यूनिटी आदि बच्चों में कफ जमा होने के मुख्य कारण है। धूल के कण और धुएं के शरीर में प्रवेश करने के कारण यह झिल्ली बलगम का स्त्राव करने लगता है। बच्चों को जुकाम होने पर भी ऐसा ही महसूस होता है। आज के इस आर्टिकल में हम आपको बच्चों की छाती में जमा कफ को बाहर निकालने के लिए घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं। इनकी मदद से बच्चे के सीने में जमा कफ आसानी से साफ हो जाएगा। बच्चों की छाती में जमा कफ के लक्षण। बच्चे को सांस लेने में परेशानी होना, अधिक खांसी आना, बच्चे का मूड चिड़चिड़ा होना, सोने में तकलीफ होना, बच्चे का ठीक से भोजन न करना, बुखार होना आदि। बच्चों का कफ निकालने के उपाय। यदि आपके बच्चे में ऊपर दिए गए कफ जमने के लक्षण दिखाई देते हैं, तो नीचे दिए गए घरेलू उपायों से बच्चे की छाती से कफ बाहर निकाल सकते हैं। बच्चों का कफ निकालने के उपाय। भाप। भाप लेना बच्चों में कफ को बाहर निकालने का प्रभावी तरीका है। भाप लेना छाती के अंदर बलगम को ढीला करने में मदद करता है। इसके अलावा यह नाक गुहा को नमी प्रदान करता है और बलगम को सूखने से रोकता है, जो वायुमार्ग को अवरुद्ध करता है। इसके लिए आप अपने बच्चे के कमरे में एक वेपोराइजर या ह्यूमिडिफायर का उपयोग कर सकते हैं। यह उपकरण हवा में नमी को जोड़कर राहत प्रदान करता है। विक्स है बच्चों के कफ को निकालने का घरेलू उपाय। हर घर में सर्दी को ठीक करने के लिए विक्स का उपयोग किया जाता है। यह बच्चों की छाती से भी कफ को बाहर निकलने में मदद करती है। इसके लिए विक्स वेपोरब को बच्चे के तलवों पर लगाएं और मोजे पहना दें। ऐसा करने का सबसे अच्छा समय रात में है। विक्स लगाने के बाद बच्चे को सुला दें। विक्स लगाने के बाद बच्चे को चलने न दें। ध्यान रखें कि 1 साल से कम उम्र के बच्चे को विक्स नहीं लगाना चाहिए। यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा hashmi.com चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।